हाउ टू मेक ए स्काई इन ब्लेंडर। एडिट पे क्लिक करना है, प्रीफेसेस का ऑप्शन पे क्लिक करना है, इसके बाद एड ऑन पे क्लिक करना है। एड ऑन में सर्च करना है डायनेमिक स्काई को टिक कर देना है। एन प्रेस करके यहाँ पे क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद तुम लोग को ये ऑप्शन आ जाएगा और इस पर क्लिक करना है और फिर क्रिएट करना है और यहाँ वर्ल्ड में जाके वर्ल्ड को सिलेक्ट कर लेना है। और ऐसे 3D ट्यूटोरियल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो।